अर्पिता कैसी हो? देखा मेम साहब, आपने बोला था ना कि सांप की लाश को ठिकाने लगाने का है। लगा दे ठिकाने, मार दे इनको जान से। और वादे के मुताबिक आपने मुझे बोला था ना कि 5 लाख रुपए आप मुझे दोगे। दो मेरे पैसे। शाबाश प्रेम, जैसा मैं चाहती थी तुमने बिल्कुल वैसे ही किया, अपने सांप को ठिकाने लगा दिया। तुम्हें तुम्हारे काम के पैसे भी मिल जाएंगे, लेकिन उससे बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। जो इस बार एग्जाम में पास होना चाहता है वह इस वीडियो को लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करे। पहले तुम्हें इसकी लाश को ठिकाने लगाना पड़ेगा।